कहा माधव ने, हे सुनो वीर, कर्ण अधीर हुआ तनिज गंभीर, ये देख हरि की माया है, कर्ण को माधव ने बताया है। तू सूर्य पुत्र, तू कुंती पुत्र, नहीं राधे का सूत पुत्र, तू कुरु वंश का तेज है, गुणों में सबके सहेज है। धर्मराज से धर्म में श्रेष्ठ, तू पांडवों से कर्म में श्रेष्ठ, दानियों में दानी है, बलिदान देने में बलिदानी है। परशुराम का शिष्य विक्रमी श्रेष्ठ धनुर्धरों में आता है, हरने को तेरा तेज तुझे सूत पुकारा जाता है। बल विद्या में परम श्रेष्ठ, कुंती का तू ही पुत्र ज्येष्ठ, कौरव के बीच में रहता है, जग से अनादर सहता है। चल होकर अभी संग मेरे, दुख दर्द हरूंगा मैं तेरे, युधिष्ठिर का मुकुट पहनाऊंगा, गुरु राज सिंहासन पर बैठाऊंगा। फिर कोई सूत ना बोलेगा, हर कोई सर्वश्रेष्ठ बोलेगा, जिस राज्य पर हाथ धरेगा तू, उस राज्य का सिंहासन डोलेगा। जब तू राजा बन जाएगा, दुर्योधन ना कुछ कह पाएगा, युद्ध सदा के लिए रुक जाएगा, गुरु राज स्वयं झुक जाएगा। समस्त प्रजा हर्ष मनाएगी, सब तेरा ही गुण गाएगी, तुस्सा दानवीर राजा पाके हर दिवस दीप जलाएगी। पंचाली आदर करेगी तेरा, कुंती खुश हो जाएगी, जब अपने ज्येष्ठ तने को वो अपने तन से लगाएगी। पांडव पा तुझे अपना भ्राता, धन्य धन्य हो जाएंगे, भीम अर्जुन और युधिष्ठिर हृदय से तुझे लगाएंगे। दुर्योधन को मित्र मान, जब तक संग ना उसका छोड़ेगा, तेरे बल पर रण समर वो क्यों रण से मुख मोड़ेगा। वो जानता है कुरुक्षेत्र में कोई तेरे जैसा बलवान नहीं, उसकी जय के लिए तू शस्त्र उठाए, चाहे सम्मुख भगवान सही, एक सम्मान मुझको दे दे, एक मान मुझको दे दे, तू उसी पक्ष में जहाँ भाई तेरे, अनमोल वचन यह मुख से कह दे। लोग हर्ष मनाएंगे, पांडव सर झुकाएंगे, मृत्यु के सम्मुख खड़े क्षत्रिय नव जीवन तुझसे पा जाएंगे। सुनकर हरि के मुख से व्यथा, कर्ण तनिक भावुक हुआ, बोला जिसे गंगा में बहाया जाता है, फिर क्यों आज उसे बुलाया जाता है। कुंती ने मुझे नकारा था, राधा ने मुझे संवारा था, परशुराम जी ने विद्या दी, पर द्रोण ने मुझे धिक्कारा था। जब आज हुआ मैं धनुर्धारी, जो बीती उसे भुलाया जाता है। जब युद्ध समर होने को है, फिर क्यों मुझे बुलाया जाता है। चाहे सम्मुख भाई सही, मैं मित्र बंधन ना तोड़ूंगा, मुझको जिसने सम्मान दिया, मैं क्यों उसको फिर छोड़ूंगा। दुर्योधन भी है भाई मेरा, दुर्योधन ही है मित्र सखा, जिसे पाके मित्रता खो दूं मैं, ऐसे धन में क्या रखा। धन्य धन्य हो जाऊंगा, जो पीड़ा मित्र की हर पाऊंगा, दुर्योधन का पक्ष ना त्यागूंगा, चाहे स्वयं कट जाऊंगा। अब जाए मधुसूदन, जाए केशव, मुझे एकांत ही रहने दे, कृपा निवेदन ना करे प्रभु, मुझे ये पीड़ा सहने दे। बस एक वचन मुझको दे, पांडव से कुछ ना कहोगे तुम, नहीं भाई मैं उनका ज्येष्ठ, बोलो मौन रहोगे तुम। यदि युधिष्ठिर सत्य जान जाएंगे, राज्य को ठुकराएंगे, सारा जीवन मुझे समर्पित, मुख से वचन कह जाएंगे। मैं भी ऋणी दुर्योधन का, राज्य नहीं रख पाऊंगा, पांडवों को वंचित रख वह भी दुर्योधन को दे जाऊंगा। कहा कृष्ण ने जियो वत्स, कोई तुमसा विचित्र नहीं हो सकता है, खुद ईश्वर चाहे तो कर्ण सा मित्र नहीं हो सकता है, खुद ईश्वर चाहे तो कर्ण सा मित्र नहीं हो सकता है।